हर हर शंभू। तो दोस्तों आज हम आपको दिखाते हैं मणिमहेश सीमांचल में मणिमहेश जहाँ स्वयं भोलेनाथ विराजते हैं। ये वहाँ का नज़ारा है और देखिए यहाँ का नज़ारा जन्नत से भी खूबसूरत। और पहाड़ों के ऊपर आसमान पे हमारे भोलेनाथ विराजते हैं। और ये मौसम देखिए, क्या कहना भाई, इस मौसम का क्या नज़ारा है। हर हर शंभू।